सो फाइनली हमारे बैग्स आ चुके हैं। तो स्वागत है आपका फ्लाइट टुवर्ड्स ड्रीम सीरीज के एपिसोड 5 में, जहां हमको बनानी है सूरत की सबसे बड़ी लेडीज बैग ब्रांड। सो आज काफ़ी खुशी का दिन है क्योंकि आज आ रहे हैं हमारे बैग्स। यस गाइज, फाइनली बैग्स आ गए हैं जिसका हम बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। काफ़ी दिनों की मेहनत, घंटे घंटे डिज़ाइनर के साथ बात करना, वो सब आज एकदम वर्थ लग रहा है। छोटी से छोटी डिज़ाइन पर हमने काम किया है और वो चीज़ बैग में देखकर बहुत खुशी हो रही है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में हम बैग्स की डिज़ाइन बताने वाले हैं।